हेलो दोस्तों, और मैं आ चुका हूँ सेटिंग की ओर व्हाट्सएप की। आप जानते ही हैं, अगर आपने मेरा व्हाट्सएप का दूसरा वीडियो नहीं देखा तो जाके देख सकते हैं। और आज की वीडियो में आपको जो बताने वाला हूँ वो होने वाला है नोटिफिकेशन की ओर। देखिए यहाँ पे नोटिफिकेशन लिखा हुआ है, मैसेज, ग्रुप, एज कॉल। तो यहीं पे हमें क्लिक करना है। मैं आज आपको बताऊँगा रिंगटोन चेंज करना व्हाट्सएप का। एंड यहाँ आप देख सकते हैं रिंगटोन काफ़ी सारे आ चुके हैं। देखो कौन सा जगह से चेंज करना है ताकि आपका चेंज हो जाए। तो आपको चेंज करना है, नीचे आके कॉल्स पे आप जाएंगे, पे से चेंज कर दीजिए। आप इसे चेंज कर दीजिए। और अगर आपको मैसेज चेंज करना तो आप ऊपर आइए, कॉल है, हम और नीचे आएंगे और नीचे आएंगे और नीचे आएंगे और नीचे ये इस पे ये कुछ तो देख सकते हैं। काफ़ी ज़्यादा आसान है इसे करना, आप कर सकते हैं। मैसेज भी आप सेट कर सकते हैं अपने से ही। तो सब सेट कर दिया है। आपको कैसे लगी वीडियो कमेंट में ज़रूर बताइएगा। मेरे टेक्निकल एक्सपेरिमेंट यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, क्योंकि मैं ऐसी और मस्त वीडियो लाता रहता हूँ। थैंक्स फॉर वॉचिंग माई वीडियो। बाय।